फिनकॉप डीएक्स, जिनकी पुरानी खांसी है और बहुत ज़्यादा दिनों से खांसी आ रही है, खांसी ठीक नहीं हो रही है, तो उन लोगों के लिए यह टैबलेट बहुत ही बेस्ट टैबलेट है। एक टैबलेट सुबह और एक टैबलेट शाम खा लेनी चाहिए। देखिए इसमें कंपोजिशन में डेक्सामेथासोन है, हाइड्रोब्रोमाइड, क्लोरफेनामिन, मिलेट एंड फिनाल्फ्रिन हाइड्रोक्लोराइड टैबलेट। यह बहुत ही बेस्ट टैबलेट है। इसकी डोज है एक टैबलेट सुबह और एक टैबलेट शाम में आप इस्तेमाल कर सकते हैं गर्म पानी के साथ। खांसी जड़ से ख़त्म हो जाएगी।